الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما اللہ تعالی ہماری اس حاضری کو قبول فرمائے اور جو مفید باتیں قرآن و سنت کی روشنی میں ہم نے ابھی سنی ہیں اور انشاءاللہ ابھی آپ سنیں گے ان باتوں پر کہنے والے کو سننے والوں کو سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے آمین میرے بھائیوں اسلام ایک ایسا دین ہے جو دنیا اور آخرت دونوں میں بیلنس اور توازن کا حکم دیتا ہے اسلام اس کا نام نہیں ہے کہ آپ آخرت کی تیاری کریں اور دنیا کو بھول جائیں نہیں یہ اسلام نہیں ہے اسلام کی نظر میں اللہ کو راضی کرنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ دنیا سے کنارہ کش ہو جائیں پہاڑوں پہ چلے جائیں جنگلوں میں چلے جائیں نہ بیوی ہے نہ بچے ہیں نہ ذمہ داریاں ہیں نہ کمانا ہے نہیں ان تمام ذمہ داریوں کے بیچ میں رہ کر کے آپ اللہ کا حق ادا کریں آپ آخرت کی تیاری کریں یہ اسلام ہے اسی لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں قارون کا ذکر کیا قارون اپنے زمانے کا بہت بڑا پیسے والا آدمی تھا اتنی دولت تھی اس کے پاس کہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ اس کے خزانوں کی کنجیاں بڑے بڑے پہلوان مل کر کے اٹھاتے تھے تو قارون کو اللہ تعالیٰ نے جو نصیحتیں کی ہیں اس میں سے ایک نصیحت یہ بھی تھی اللہ نے فرمایا وَابْتَغِ فِيمَا آتَاكَ اللَّهُ الدَّارَ الْآخِرَةَ وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا اے قارون تجھے اللہ تعالیٰ نے جو دولت دی ہے اس دولت کے ذریعے تو آخرت کی تیاری کر اس دولت کے ذریعے تو اللہ کو راضی کر وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا لیکن اے قارون دنیا میں جو تیرا حق ہے تیری بیوی کا حق ہے تیرے بچوں کا حق ہے تیرے رشتہ داروں کا حق ہے تیرے جسم کا حق ہے اس حق کو تو مت بھول
अपने दुनिया के हक को तू मत भूल और अपने माल के जरिए तू आखिरत की तैयारी करो। यह है इस्लाम का स्टैंड जिंदगी के ताल्लुक से। हमारी जिंदगी ऐसी ना हो कि हम दीन के लिए आखिरत के लिए तो बड़ी मेहनत कर रहे हैं, बीवी कहा कदा नहीं कर रहे हैं, बच्चों कहा कदा नहीं कर रहे हैं, यह इस्लाम नहीं है। अल्लाह के रसूल के एक सहाबी थे हजरत अबू दरदा रजी अल्लाह ताला, ये अंसारी सहाबी थे, बड़े आबिद थे, दिन में रोजा रखते थे, रात में तहज्जुद पढ़ते थे, बीवी का हक ना के बराबर अदा करते थे। इनके एक दोस्त थे हजरत सलमान फारसी रजी अल्लाह ताला, वो मुहाजिर भाई थे, दोनों के बीच में भाईचारा कराया था अल्लाह के रसूल ने। तो हजरत सलमान फारसी कभी कभी इनसे मिलने आते थे, इनके घर आते थे। उस वक्त पर्दे का हुक्म नाजिल नहीं हुआ था, तो एक दूसरे की बीवियों से भी बातचीत करते थे बगैर पर्दे के। तो एक मरतबा हजरत सलमान फारसी आए तो देखा कि हजरत उम्मे दरदा के बाल बड़े बिखरे हुए हैं, मैले कुचैले कपड़े हैं। तो पूछा कि क्या बात है, बड़े अजीब व गरीब हुलिये में आप नजर आ रही हैं, क्या बात है? तो हजरत उम्मे दरदा ने कहा कि मैं किसके लिए बाल में कंघी करूं, तेल लगाऊं, सजूं, सवरूं, किसके लिए करूं? मेरे शौहर को तो कोई मतलब ही नहीं है भाई। एक शादीशुदा औरत जो है उसकी जेबो जीनत उसके शौहर के लिए होती है। ये अलग बात है कि आज हमारे यहाँ उल्टा हो गया मामला, आज कहीं जाना हो तो सबसे ज़्यादा सस्ती संवरती हैं, शौहर के लिए नहीं सस्ती संवरती हैं। शौहर बेचारे को जो है वही ट्रेडिशनल लुक मिलता है उसको, किचन वाला, मसाले वाला, बद्दू वाला। कहीं शादी में जाना हो, पार्टी में जाना हो, तब जो है पार्टी वियर निकलता है। अल्लाह माफ़ करे हमारी माओ बहनों को। तो हजरत उम्मे दरदा ने कहा कि मैं किसके लिए सजू सकूँ, शौहर को कोई मतलब ही नहीं है। हजरत सलमान फारसी समझ गए क्या माजरा है। थोड़ी देर के बाद हजरत अबू दरदा आए, हजरत अबू दरदा ने फौरन दस्तरखान बिछाया, कहा भाई सलमान खाना खा लो। कहा और आप? कहा मैं तो रोजे से हूं। कहा नहीं भाई, आपको रोजा तोड़ना पड़ेगा, नफिल रोजा था। कहा आपको रोजा तोड़ना पड़ेगा तब मैं खाऊंगा खाना। चलो ठीक है, नफिल रोजा है, तोड़ लेते हैं तुम्हारे लिए। रोजा तोड़ दिया उन्होंने, साथ में खाना खाया। फिर रात हुई, ईशा की नमाज पढ़ी दोनों दोस्तों ने मिलकर। फिर कुछ एक दो घंटे के बाद हजरत अबू दरदा रजी अल्लाह तआला तहज्जुद की नमाज के लिए उठने लगे। तो हजरत सलमान फारसी ने कहा कि अभी तहज्जुद का टाइम नहीं हुआ, अभी आराम करो। फिर आधी रात हुई, फिर हजरत अबू दरदा खड़े हुए। हजरत सलमान ने कहा अभी आराम करो, अभी तहज्जुद का टाइम नहीं है। जब रात का आखिरी पहर आ गया, यानी फजर की नमाज के मान के चलिए आपके दो डेढ़ दो घंटा पहले का जो वक्त है, उस वक्त हजरत सलमान फारसी ने हजरत अबू दरदा से कहा यह है बेस्ट टाइम तहज्जुद का, अब आप उठें और हम दोनों मिलकर के तहज्जुद पढ़ें। दोनों साथियों ने तहज्जुद पढ़ी और तहज्जुद की नमाज जब पढ़ ली तब हजरत सलमान फारसी ने बड़ी प्यारी बात कही हजरत अबू दरदा से। कहा अबू दरदा, मुझे तुम्हारे हालात पता चले, तुम दिन में रोजा रखते हो, रात में तहज्जुद पढ़ते हो, बाल बच्चों का तुम हक सही तरीके से अदा नहीं करते हो, ये इस्लाम का तरीका नहीं है, ये जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का तरीका नहीं है। इन्ना लिजसदिका अलैका हक्का, ऐ अबू दरदा तुम्हारे बदन का भी तुम्हारे ऊपर हक है, व इन्ना लिअइनिका अलैका हक्का तुम्हारी आंखों का भी तुम्हारे ऊपर हक है, व इन्ना लिज़ौजिका अलैका हक्का तुम्हारी बीवी का भी तुम्हारे ऊपर हक है, व इन्ना लिज़ौरिका अलैका हक्का तुम्हारे घर में कोई मेहमान आ जाए उस मेहमान का भी तुम्हारे ऊपर हक है, व इन्ना लिरब्बिका अलैका हक्का और हाँ तुम्हारे रब का भी तुम्हारे ऊपर हक है। सबको सबका हक दो, आंखों को उनका हक दो, जिस्म को उनका हक दो, पड़ोसी को उसका हक दो, दोस्तों को उनका हक दो, बीवी को उसका हक दो, अल्लाह को उसका हक दो, सारे हुकूक को अदा करने का नाम इस्लाम है। हजरत अबू दरदा रजी अल्लाह तआला नो फजर की नमाज में जब मस्जिद में आए और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नमाज पढ़ी और नमाज के बाद ये सारी गुफ्तगू उन्होंने अल्लाह के रसूल को सुनाई कि अल्लाह के रसूल ऐसा ऐसा मामला मेरे साथ हुआ, तो अल्लाह के रसूल ने ताईद की और कहा कि सदका सलमान, सलमान ने बिल्कुल सही बात कही। तो इस्लाम मेरे भाई दुनिया में रह करके दुनिया वालों का हक अदा करना और साथ में आखिरत की तैयारी करना, ये इस्लाम है।
एक मरतबा ऐसा हुआ, देखो सहाबा के अंदर, अभी आपने ईद मिलादुलनबी के मौजू पर तकरीर सुनी कि भाई आज एक बड़ा तबका ईद मिलादुलनबी मना रहा है और ना मनाने वालों को गुस्ताख समझ रहा है और ये समझ रहा है कि भाई ये रसूल से उतनी मोहब्बत नहीं करते। अच्छा एक यानी दीन को किनारे कर दो, एक दुनिया के एंगल से सोचो, दुनिया के एंगल से सोचो तो लगता है यार हिंदू भाई हमारे कृष्णा जी जो उनके माबूद हैं उनकी पैदाइश का जश्न मनाते हैं, ईसाई जो है वो मैरी क्रिसमस मनाते हैं, दुनिया के सारे मजाहिब वाले अपने मजहबी रहनुमा की पैदाइश का जश्न बड़े जोशो खरोश से मनाते हैं, हम क्यों ना मनाएं? भाई हम तो अपने नबी से सबसे ज्यादा मोहब्बत करते हैं। दुनियावी एंगल से सोचो, जज्बात के एंगल से सोचो तो बात तो सही लगती है। एक बड़ा तबका मना रहा है, लाखों करोड़ों रुपये खर्च हो रहे हैं। अभी मैं एयरपोर्ट से आया, जब आपकी मस्जिद तक रास्ते में न जाने कितनी मैंने डेकोरेशन और सजावटें देखी, लोग बाइक पर अपने घर की औरतों को ले लेके टहल रहे हैं ये डेकोरेशन और ये सजावटें दिखाने के लिए, ये सब कुछ हो रहा है और ये दीन समझ के हो रहा है साहब, नेकी समझ के हो रहा है, इबादत समझ के हो रहा है। हमारा बड़ा सिंपल सा सवाल है, ये सारे काम अगर नेकी हैं, अगर इबादत हैं, अगर सवाब हैं, तो इस दुनिया में नेकी के सबसे ज्यादा भूखे अगर कोई लोग थे तो वो नबी के सहाबा थे। भाई वो तो रात की तन्हाइयों में उठ उठ करके अल्लाह की बारगाह में रोया करते थे, उन्हें तो नेकी के मौकों की तलाश रहती थी, वो तो अल्लाह के रसूल के पास आकर सवाल किया करते थे, अल्लाह के नबी मुझे ऐसा अमल बता दीजिए मैं कर लूं तो जन्नत में चला जाऊं, जहन्नम से बच जाऊं। जो सहाबा नेकी के कामों के इतने ज्यादा हरीस थे और नेकी के कामों की तलाश में रहा करते थे, उनकी जिंदगी में कोई जश्न ईद मिलादुन्नबी नजर नहीं आ रहा है, कोई झंडियां नजर नहीं आ रही हैं, कोई डेकोरेशन नजर नहीं आ रहा है, 12 रबीउल अव्वल की तारीख को कोई जुलूस नजर नहीं आ रहा है। इसका मतलब कि जिसको हम नेकी समझ कर रहे हैं वो सहाबा की नजर में नेकी नहीं था। सहाबा तो नेकी तलाश करते थे भाई। अब कुछ सहाबा अल्लाह के रसूल की बीवियों के पास आए। अच्छा देखो, रसूल की नेकी पूछना है तो रसूल की घरवाली से आके पूछ रहे हैं। भाई अल्लाह के रसूल की पब्लिक लाइफ सबको पता है, प्राइवेट लाइफ तो रसूल की बीवियों को पता होगी ना, तो अल्लाह के रसूल की अजवाजे मुतहरात के पास आए और पूछा कि अल्लाह के रसूल घर में जब रहते हैं तो कितनी इबादत करते हैं, कितना रोजा रखते हैं, कितनी नमाज पढ़ते हैं। तो बीवियों ने बताया कि आप इतनी नमाज पढ़ते हैं, इतना रोजा रखते हैं, इतनी तिलावत करते हैं। तो उन सहाबा को अल्लाह के रसूल की इबादत कम लगी। गौर कीजिएगा, ये हदीस के अल्फाज पढ़ रहा हूं आपके सामने, बुखारी के अल्फाज। सहाबा को लगा कि बस अल्लाह के रसूल इतनी ही नमाज पढ़ते हैं, इतना ही रोजा रखते हैं, इतनी ही नेकी करते हैं। तो फिर सहाबा के दिमाग में ख्याल आया कि भाई अल्लाह के रसूल तो बख्शे बख्शाए हैं, आप नेकी नहीं भी करेंगे तो चलेगा, नेकी की जरूरत तो हम लोगों को है। तो उन तीन सहाबा ने अपने अपने तौर पर अपने दिमाग के हिसाब से, अपने गुमान के हिसाब से एक फैसला लिया। एक साहबी ने कहा कि आज के बाद मैं रात भर तहज्जुद पढ़ूंगा, कंटिन्यू, रात में सोना नहीं है, सिर्फ तहज्जुद पढ़ना, अल्लाह को राजी करना है। एक साहबी ने कहा आज के बाद मैं रोजा कंटिन्यू रखूंगा, कभी गैपिंग नहीं करूंगा, डेली रोजा रखूंगा, कभी गैपिंग नहीं करूंगा, साल के 360 दिन रोजा रखूंगा। तीसरे साहबी ने कहा मैं शादी नहीं करूंगा, न शादी करूंगा, न बीवी आएगी, न बच्चे पैदा होंगे, न ये मुसीबतें आएंगी, न इनकी वजह से दुनिया भर के फितने में पड़ूंगा, मैं शादी नहीं करूंगा। अब ये तीनों साहबी ने जो फैसला किया ये अपने गुमान के हिसाब से अल्लाह को राजी करने के लिए किया। जब अल्लाह के नबी को उन तीनों सहाबा के इस फैसले के बारे में मालूम हुआ, प्यारे नबी ने उन तीनों को बुलाया और पूछा कि क्या आप लोगों ने ऐसी ऐसी बातें कही हैं? कहा हां अल्लाह के रसूल, ने ऐसा कहा है। आपने फरमाया ऐ मेरे सहाबा, अमा इन्नी अक्षाकुम लिल्लाहि वात्काकुम लहू, मैं तुम में सबसे ज्यादा अल्लाह से डरने वाला हूं, तुम में मैं सबसे ज्यादा अल्लाह से खौफ खाने वाला हूं, लेकिन मैं रात में आराम भी करता हूं और तहज्जुद की नमाज भी पढ़ता हूं, मैं रोजा भी रहता हूं और मैं गैपिंग भी देता हूं, मैं कंटिन्यू रोजा नहीं रखता।
और मैंने शादियां भी की हैं, मैंने निकाह भी किए हैं, और यही मेरा तरीका है और यही मेरी सुन्नत है। फमन रगीब अन सुन्नती फलैसा मिन्नी, जो मेरा तरीका छोड़ दे, जो मेरे तरीके के अलावा कोई और तरीका अपना ले, उसका ताल्लुक मोहम्मद रसूलुल्लाह से नहीं है, वो रसूल के तरीके पे चलने वाला नहीं है। तो हमारे दीन ने मेरे भाई दीन और दुनिया दोनों के कॉम्बिनेशन को अपनाने का हुक्म दिया है। कुरान मजीद में सबसे बेहतरीन जो दुआ हमें सिखाई गई, सबसे जामे जो दुआ सिखाई गई, जो हम यहां से लेकर के मक्का तक पढ़ते हैं। हमारे बास भाई जब हज करने जाते हैं, उमरा करने जाते हैं ना, तो उनको जो है हर चक्कर में अलग अलग दुआ सिखाई जाती है। वो बेचारे हज कम करते हैं और चक्कर में चकरा के रह जाते हैं। तो ये सातों चक्कर में एक दुआ याद कर लो, बड़ी सिंपल है, बड़ी जामे है, जो रसूल पढ़ते थे हजरे अस्वद और रुकने यमानी के दरमियान अल्लाह के रसूल ये दुआ पढ़ते थे, जो कुरान के दूसरे पारे में हमको ये दुआ बताई गई। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन नार। परवरदिगार तू हमें दुनिया में भी भलाई अता फरमा और आखिरत में भी तू भलाई अता फरमा और जहन्नम के अजाब से हमें बचा ले। हमने अल्लाह से सिर्फ आखिरत नहीं मांगी, हमने अल्लाह से दुनिया की भी भलाई मांगी है। और एक बात और बड़े पॉइंट की बात बताता हूं, इसको नोट कर लो। आम तौर से यह समझा जाता है कि भाई दुनिया में अगर ऐशो आराम चाहिए तो इस्लाम से थोड़ा कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा। अगर मुकम्मल इस्लाम पे चलोगे, दीनदार बनोगे, दुनिया में ऐशो आराम नहीं मिल सकता। मेरे प्यारे भाइयों, मैं ये गारंटी तो नहीं दे सकता कि आप मुकम्मल दीनदार बन जाएंगे तो बंबई में फ्लैट आपको मिलेगा कि नहीं मिलेगा, आपका बंगला बंबई के किसी पॉश इलाके में बनेगा कि नहीं बनेगा। मैं इस बात की गारंटी तो नहीं दे सकता कि आपके घर में एसी लगेगा कि नहीं लगेगा। मैं इस बात की भी गारंटी नहीं दे सकता कि आपको बेहतरीन किस्म के खाने मिलेंगे या नहीं मिलेंगे। मगर एक बात की गारंटी मैं दे रहा हूं, अगर आप दीनदार बन जाएंगे, अगर आप अल्लाह और उसके रसूल के तरीके पर चलने वाले बन जाएंगे, आपके घर में सुकून आ जाएगा, आपके घर में चैन आ जाएगा, आपके घर में बरकत आ जाएगी। और ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये रब का कुरान कह रहा है, मन अमीला सालिहन मिन ज़करिन औ उन्ता वहुवा मुमिनुन फलनुहयिन्नहु हयातन तय्यिबा। मेरे बंदो, मेरी बंदियो, मर्दों और औरतों दोनों का नाम लेकर के फरमाया गया कि तुम नेकी के काम करोगे, तुम ईमान वाले बन जाओगे। चाहे तुम मर्द हो, चाहे तुम औरत हो, अगर तुम ईमान वाले बन जाओगे, अगर तुम नेकी करने वाले बन जाओगे, हम आखिरत में जो देंगे वो देंगे, हम दुनिया की जिंदगी को भी खुशगवार बना देंगे, हम बेहतरीन जिंदगी तुमको अता फरमाएंगे, खुशगवार जिंदगी तुमको अता फरमाएंगे, तुम्हें चैन की जिंदगी मिलेगी, तुम्हें सुकून की जिंदगी मिलेगी। दीन पर चलने वाला कभी खुदकुशी नहीं कर सकता, दीन पर चलने वाला कभी भिखारी नहीं बन सकता, दीन पर चलने वाला कभी किसी से मांग कर नहीं खा सकता। कुरान और हदीस हमें आखिरत के साथ साथ दुनिया में भी इज्जत की जिंदगी गुजारने की तालीम देते हैं मेरे भाई। और इस्लाम की उन्हीं तालीमात में से एक तालीम यह भी है कि हम तिजारत करें, हम बिजनेस करें, हम कारोबार करें। जब कारोबार का नंबर आता है हमारे माथे पर बल पड़ जाते हैं, नहीं साहब कारोबार हमें अपने हिसाब से करने दो। मौलवी साहब इस मिंबर का इस्तेमाल आप नमाज का तरीका बताने के लिए कीजिए, हमको यह बताइए हमें हाथ कहां बांधना है नमाज में, यह चलेगा। आप हमको यह बताइए आमीन जोर से कहनी है कि धीरे से कहनी है, यह आप हमको मिंबर से बताइए, यह मत बताइए कि बिजनेस कैसे करना है। बिजनेस हम वैसे करेंगे जैसे हम करते चले आएंगे। हम मस्जिद में पक्के मुसलमान हैं, बिजनेस के मामले में पक्के बिजनेसमैन हैं। क्यों भाई, क्या ये बिजनेस इस्लाम के बाहर की कोई चीज है? क्या इस्लाम ने इसको अपने दायरे से बाहर रखा है? नहीं, इस्लाम के अंदर बिजनेस की इतनी अहमियत है कि अगर ये बिजनेस ना होता, ये तिजारत ना होती, तो शायद हम और आप आज मुसलमान ना होते। पूरी दुनिया में मुसलमान जहां जहां फैले हैं, तारीख उठा के देखो, मुसलमानों ने तिजारत की है, बिजनेस किया है,
दुनिया के चप्पे चप्पे में गए हैं, और जहां मुसलमान तिजारत करने के मकसद से गए हैं, बिजनेस करने के मकसद से गए हैं, वहां के लोग मुतासिर हुए हैं कि ये वो कौम है जो झूठ नहीं बोलती, ये वो कौम है जो बेईमानी नहीं करती, ये वो कौम है जो छूत छात नहीं रखती, ये वो कौम है जिसके यहाँ बिरादरीवाद नहीं है, ये वो कौम है जिसके यहाँ कोई ऊंचा कोई नीचा नहीं है, ये वो कौम है जो एक अल्लाह की इबादत करती है। दुनिया की सबसे बड़ी आबादी मुसलमानों की इंडोनेशिया में, इंडोनेशिया में कोई मुसलमानों की फौज नहीं गई, कोई जंग नहीं हुई, मुसलमान तुजार साहिली इलाकों से पहुंचे। आपके हिंदुस्तान के केरला में एक बड़ी तादाद में मुसलमान हैं, कोई इस्लामी फौज वहां नहीं पहुंची, समुद्री रास्ते से अरब से तुजार आते थे, बिजनेसमैन आते थे, उनकी तिजारत, उनके लेन देन की ट्रांसपेरेंसी, उनके अखलाक, उनका कैरेक्टर, उनका किरदार, ये इस्लाम की तबलीग का सबसे बड़ा जरिया बने हैं मेरे प्यारे भाइयों हिंदुस्तान। तो तिजारत, इसको आप कभी यह मत समझिए कि इस्लाम के बाहर की चीज है। तिजारत तो वो चीज है जिसने हर दौर में इस्लाम की बुनियादों को मजबूत किया है। पूरी दुनिया में ये करोड़ों मस्जिदें, ये दीनी इदारे, ये तमाम दुनिया भर के नेकी के और फलाह के जो काम चल रहे हैं, इनकी बुनियाद तिजारत पर है। दुनिया के बड़े बड़े बिजनेसमैन और तिजारत करने वाले अपने अतियात, अपनी जकात, अपने सदकात, अपने खैरात, अपने ताउन के जरिए इन इदारों को चला रहे हैं। और यह सिलसिला कोई आज 2021 का नहीं है, यह सिलसिला जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर से चला रहा है। अल्लाह के नबी मदीना पहुंचे, मदीना के लोग पहले ही गरीब हैं, खेती बाड़ी करने वाले किसान लोग हैं, मक्का से लोग चले आ रहे हैं मदीना के अंदर। दुनिया का उसूल है, जब किसी इलाके में दूसरे इलाके के लोग आ जाएंगे तो वहां की मईशत पर असर पड़ेगा, वहां की अर्थव्यवस्था पर असर पड़ेगा, वहां की इकोनॉमी के ऊपर असर पड़ेगा। मदीना के लोगों ने कितने बड़े कलेजे का काम किया है, मक्का के मुहाजिरों के लिए अपने दिल के दरवाजे खोल दिए, आओ हम तुम्हें अपना घर भी दे रहे हैं, अपने बिजनेस में पार्टनर भी बना रहे हैं, अपनी खेती बाड़ी में, अपने मकान में हम तुमको पार्टनर भी बना रहे हैं। मगर मक्का के मुहाजिरों ने भिखारी बन करके रहना कबूल न किया, दूसरों के एहसान पर रह करके पलना कबूल न किया। मक्का के मुहाजिरों ने बड़ी तादाद में मदीना पहुंच करके बिजनेस करना शुरू किया। और आपको एक बड़ी ताज्जुब की बात बताऊं, जब मुसलमान मदीना पहुंचे, मदीना का पूरा मार्केट यहूदियों के कंट्रोल में था, वहां के दो बड़े मार्केट थे, दो बड़े मार्केट थे, एक मार्केट के नाम था बनू कैनुका और एक मार्केट था बनू कुरैजा का, दोनों यहूदियों की मार्केट थी, यहूदी पूरी मार्केट के ऊपर हावी थे। जब सहाबा मदीना में पहुंचे, एक सहाबी थे अब्दुर्रहमान इब्न औफ, उनका भाईचारा अल्लाह के प्यारे नबी ने हजरत साद इब्न रबी के साथ कराया। साद इब्न रबी ने जो अल्फाज इस्तेमाल किए हैं बुखारी के अंदर, वो अल्फाज देखे जा सकते हैं, कहा कि अब्दुर्रहमान इब्न औफ, ए मेरे भाई, ये मेरा माल है, ये मेरे खजूरों के बागात हैं, ए मेरे भाई, कोई रिश्ता तेरे साथ मेरा खून का नहीं है, बस एक रिश्ता है कि जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको मेरा भाई करार दे दिया है, इस रिश्ते के जरिए मैं आपको ऑफर कर रहा हूं कि मेरा ये बाग आधा आप ले लें, मेरी प्रॉपर्टी आधी आप ले लें, मेरा मकान आधा आप ले लें, मैं बंटवारा करने को तैयार हूं। यहां तक पेशकश कर दी, मेरी चार बीवियां हैं, आप देख लें जिस बीवी को आप पसंद कर लें, अभी आप नए नए मदीना में आए हैं, शादी करने के लिए आपको रिश्ता मिलना मुश्किल है, मैं आपके लिए ये कुर्बानी देने को भी तैयार हूं, मेरी किसी बीवी को आप पसंद कर लें, मैं तलाक दे देता हूं, इद्दत गुजारने के बाद वो आपके साथ निकाह कर लेगी। मेरे भाई, मैं अपना माल भी देने को तैयार हूं और आपका घर बसाने के लिए भी तैयार हूं। भाई आज दुनिया में दो ही मसले होते हैं, एक इंसान को नौकरी मिल जाए और दूसरे जल्दी से शादी हो जाए, दो बड़े मसले होते हैं। यहां दोनों मसले फ्री में हल हो रहे हैं हजरत अब्दुर्रहमान इब्न औफ के, प्रॉपर्टी मिल रही है, खेत मिल रहा है, बीवी मिल रही है। भाई कोई अगर खुदगर्ज आदमी होता, दूसरों के टुकड़े पे पलने वाली जहनियत होती तो फट से इस ऑफर को कबूल कर लेता, मगर ये रसूल के सहाबा है, क्या कैरेक्टर है, क्या किरदार है। हजरत अब्दुर्रहमान इब्न औफ ने फरमाया, ए मेरे भाई साद इब्न रबी, अल्लाह आपके कारोबार में बरकत अता फरमाए, अल्लाह आपकी फैमिली और आपके परिवार में बरकत अता फरमाए,
ना मुझे आपका माल चाहिए, ना मुझे आपके खेत चाहिए, और ना मुझे आपकी बीवी से शादी करनी है। अरे साद इब्ने रबी, मैं तो एक ताजिर आदमी हूँ, मैं तो एक बिजनेसमैन आदमी हूँ, मुझे मार्केट का पता बता दें, मुझे बाजार का पता बता दें, मैं अपने दम पर खड़े होकर के दिखाऊंगा। हजरत अब्दुर्रहमान इब्ने औफ ने पनीर और घी का कारोबार शुरू किया, और कुछ ही दिनों के बाद इतनी बरकत दी अल्लाह ताला ने उनके कारोबार में कि शादी करते हैं, और जब उनके कपड़े में, उस जमाने में जब औरतें शादी होती थी तो औरतों के बदन में एक जर्द रंग की खुशबू लगाई जाती थी, अब वो खुशबू हजरत अब्दुर्रहमान के कपड़े में कहीं से लग गई थी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नोट करते थे अपने सहाबा की एक एक चीज को, देखा कि जर्दी लगी है कपड़े में, कहा कि अब्दुर्रहमान शादी की है, कहा कि हाँ अल्लाह के रसूल शादी की। हमारे यहां जब किसी लड़के से पूछा जाता है शादी की है तो दूसरा सवाल क्या होता है, क्या मिला ससुराल से, यही सवाल किया जाता है, क्या पाए हो तुम, क्या मिला है। रसूल अकरम ने पूछा भाई तुमने क्या दिया मेहर में, बीवी को मेहर में तुमने क्या दिया। हजरत अब्दुर्रहमान ने कहा नवातम मिन ज़हबिन, ऐ अल्लाह के रसूल खजूर की गुठली के बराबर सोना दिया है। चंद दिन की तिजारत की ये बरकत है, बीवी को मेहर में सोना दे रहे हैं, सोने की डली दे रहे हैं, खजूर की गुठली के बराबर सोना दे रहे हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बरकत की दुआ दी और कहा कि अब्दुर्रहमान वलीमा करो, औलिम वलो बिशातिन, एक बकरी ही का वलीमा करो लेकिन वलीमा करो। अल्लाह ने ऐसे बरकत दी मेरे भाई, तो तिजारत इसने तो इस्टैब्लिश किया है इस्लाम को, इसने तो कायम किया है मुसलमानों को। मदीना के अंदर एक कुआं था मीठा पानी जिसमें आता था, वो यहूदियों के कंट्रोल में था। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखते थे, सहाबा परेशान रहते थे, पानी खरीदना पड़ता था यहूदियों से। आपने मस्जिद में खड़े होकर के ऐलान किया मैं यश्तरी बेर रूमता फयजालु दलवहु मा दलाइल मुस्लिमीन, कौन है जो बेरे रूमा को खरीद ले और उस कुएं को खरीद करके मुसलमानों को वक्फ कर दे। तमाम सहाबा बैठे हुए, उन सहाबा में एक रसूल का दामाद भी बैठा है जो बहुत बड़ा ताजिर है, बहुत बड़ा बिजनेसमैन है, दुनिया उसको हजरत उस्मान गनी के नाम से जानती है। हजरत उस्मान खड़े हुए, ऐ अल्लाह के रसूल किसी और से कहने की जरूरत नहीं है, ऐ अल्लाह के रसूल किसी और से कहने की जरूरत नहीं है, मैं अपनी जाती रकम से वो कुआं खरीद करके मुसलमानों को दे रहा हूं। एक और मौका आया, मस्जिद नबी की जगह तंग पड़ रही है, मस्जिद की जमीन तंग पड़ रही है, नमाजी ज्यादा हो रहे हैं। मस्जिद के करीब में, मस्जिद के बाजू में कोई जमीन थी, नबी अकरम ने ऐलान किया कौन है जो फलां की जमीन को खरीद ले और मस्जिद के लिए वक्फ कर दे, मैं उसे जन्नत की जमानत दे रहा हूं। उस मौके पर भी एक बिजनेसमैन खड़ा हुआ, एक ताजिर खड़ा हुआ, और ये वही ताजिर है जिसको दुनिया उस्मान गनी के नाम से जानती है। कहा या रसूल अल्लाह मैं वो हिस्सा खरीद करके मस्जिद में वक्फ कर रहा हूं। गजवे तबूक का मौका आया, बड़ी मुश्किल का टाइम था, यह बड़ा लंबा सफर करना था, मदीना से 700 किलोमीटर दूर जाना था, और उस वक्त मुसलमानों के हालात बड़े परेशानी के थे, गर्मी का महीना था, खजूरों के पकने का टाइम था, लंबा सफर है, टाइम भी सही नहीं है, सामान भी भरपूर मिकदार में नहीं है, और फिर दुश्मन बहुत मजबूत है, रोमन एम्पायर, रूमी हुकूमत से जाके जंग करनी है। अल्लाह के नबी खड़े होकर के अपील करते हैं, ऐ मेरे सहाबा मन जहज जैशल उसरा, इस परेशानी में मेरे लश्कर की तैयारी में जो तआवुन करेगा फलहू अल जन्ना, मैं उसे जन्नत की जमानत दे रहा हूं। उस्मान गनी खड़े हुए, या रसूल अल्लाह आपका ये सहाबी उस्मान, आपका ये दामाद उस्मान इस गजवे में जो भी कर सकता है वो करेगा। घर गए, 1000 सोने के सिक्के ला करके नबी के कदमों में रख दिए, 700 दिरहम ला करके नबी के कदमों में रख दिए, 300 ऊंट सामान के साथ अल्लाह के रसूल की खिदमत में दे दिए। जब वो सोने के सिक्के ला करके रखे, नबी अकरम उनके सोने के सिक्कों को अपने हाथों में उठा करके इस तरीके से गिराने लगे और कहने लगे मा दर्रा उस्मान मा अमिल बादल यौमी कत्तू, उस्मान ने आज इतना बड़ा काम किया है, अगर आज के बाद उस्मान कोई गुनाह का काम भी कर दे, कोई गलत काम भी कर दे, तब भी उस्मान का कुछ बिगड़ने वाला नहीं है। इस्लाम के लिए ये कुर्बानियां तिजारत के जरिए हासिल हुई है मेरे भाई, तो इस तिजारत में आज हमें और आपको आगे बढ़ना चाहिए, मगर ये तिजारत कैसे की जाए, इसके उसूल क्या हैं, इसके कायदे क्या हैं, इस पर भी थोड़ी सी रोशनी डालना जरूरी है। मैंने आपके सामने सूरह निसा की 29 नंबर की आयत पढ़ी है,
अल्लाह ताला ने इसमें अहले ईमान को तिजारत करने का हुक्म दिया है। अल्लाह ने फरमाया या अय्युहल्लदीना आमनू ला ताकुलू अमवालकुम बैनकुम बिलबातिल, ऐ ईमान वालो एक दूसरे का माल तुम नाजायज तरीके से न खाओ, सूद के जरिए न खाओ, चोरी के जरिए न खाओ, बेईमानी के जरिए न खाओ, डकैती के जरिए न खाओ, जुआ और सट्टेबाजी के जरिए न खाओ, हराम तरीके से एक दूसरे का माल न खाओ, इल्ला अंतकून तिजारतन अंतरादिम मिनकुम, हाँ तुम आपस की सहमति से, तुम म्यूचुअल कंसेंट से, तुम आपसी रजामंदी से तुम तिजारत अगर करना चाहो तो इस्लाम के अंदर तिजारत हलाल है, बिजनेस हलाल है, कारोबार हलाल है, तुम जितना चाहे उतना लंबा चौड़ा कारोबार तुम कायम कर सकते हो आपस की रजामंदी से। आज लोग कहते हैं हर तो फायदे की चीज तो इस्लाम में हराम है, जुआ हराम है, सूद हराम है, सट्टा हराम है। ये कितनी गलत बात है, कितनी बेबुनियाद बात है। अगर आदमी ये कहता है कि इस्लाम में हर फायदे की चीज हराम है, भाई इस्लाम तो वो दीन है जिसने हलाल की कोई लिमिट नहीं रखी। अल्लाह ताला ने कुरान में कहीं पर भी हलाल की लिस्ट नहीं बताई, हराम की लिस्ट बताई है। हलाल का जब नंबर आया तो अल्लाह ने क्या कहा, कुलू मिन तय्यबाति मा रज़क़नाकुम, जितनी पाक चीजें हैं हलाल चीजें खाओ तुम खा सकते हो। हराम की लिस्ट बताई गई, मुर्दार मत खाओ, सूअर मत खाओ, गैरुल्लाह का नाम जिस पर लिया जाए उसको मत खाओ, हराम की लिस्ट बताई गई। पूरे कुरान में कहीं हलाल की लिस्ट नहीं बताई गई। और आज का मुसलमान उसका ईमान इतना कमजोर है वो कह देता है कि भाई इस्लाम में तो सारी फायदे की चीजें हराम है, इंश्योरेंस कराओ हराम है, सूद नहीं ले सकते, जुआ नहीं खेल सकते, सट्टेबाजी में पैसा नहीं लगा सकते। भाई ये हमें और आपको लग रहा है फायदा है, ये फायदा नहीं है, ये बहुत बड़ा नुकसान है। क्या नुकसान है इसका? अल्लाह ने यहां जब तिजारत का हुक्म दिया तो आगे अल्लाह ने एक अजीब बात कही, फरमाया इल्ला अन तकून तिजारतन अन तराज़िम मिनकुम, मुसलमानों तुम एक दूसरे का माल नाजायज तरीके से न खाओ, हाँ तुम बिजनेस करना चाहो तो कर सकते हो आपस की रजामंदी से। वला तक्तुलू अन्फुसकुम, और ऐ मुसलमानों तुम हराम कारोबार करके और नाजायज बिजनेस करके अपने आप को कत्ल न करो, तुम समाज को समाज की हत्या न करो, इज्तिमाई खुदकुशी न करो। जिस समाज में जुआ का रिवाज हो जाए, जिस समाज में सट्टेबाजी का रिवाज हो जाए, जिस समाज में सूदखोरी का रिवाज हो जाए, जो समाज हरामखोर हो जाए उस समाज की मौत हो जाती है, ये समाज की खुदकुशी है। एक होती है इनफरादी खुदकुशी, फलाने खुदकुशी कर ली, फलाने खुदकुशी कर ली, लेकिन हराम कमाई के जरिए पूरे समाज की मौत हो जाती है, समाज से ईमान रुखसत हो जाता है, समाज की बरकत चली जाती है, समाज से खैर चला जाता है। इसीलिए अल्लाह ने हराम कमाई से जब बचने का हुक्म दिया तो आगे फरमाया कि वला तक्तुलू अनफुसकुम, अपने आप को हराम खा करके कत्ल मत। आज आदमी चाहता है रातों रात अमीर बन जाओ, आदमी टाइम नहीं लगाना चाहता है। भाई बिजनेस करेंगे हलाल तरीके से तो टाइम तो लगेगा, लेकिन आप ये चाहेंगे कि हमने आज पैसा लगाया और कल हम करोड़पति बन जाएं, परसों अरबपति बन जाएं, स्पीड में काम हो, तो जाहिर है कि स्पीड के लिए तो फिर तो शैतान वाला रास्ता अपनाना पड़ेगा। और आज यही हो रहा है, खास तौर से लॉकडाउन के इस मुश्किल पीरियड के बाद जब हालात थोड़े बेहतर हुए हैं, मार्केट थोड़े खुले हैं, हमारे कई मुसलमान भाई हैं जो बिजनेस और कारोबार की दुनिया में हैं, उनकी नजर में बस एक चीज है, हमें पैसा कमाना है। साल भर हम बैठ करके हमने खाया है, कोई कारोबार नहीं था, कोई बिजनेस नहीं था, अब बिजनेस शुरू हुआ है, अब जो जी चाहे उस चीज का बिजनेस करो, जैसे जी चाहे वैसे बिजनेस करो। नहीं मेरे भाई, अगर हमने ऐसी सोच बना ली है, हमें अपनी सोच की इस्लाह की जरूरत है। हमारे बच्चे भूखे तड़पे, हमारे घर में एक वक्त खाना बने और एक वक्त न बने, यह बेहतर है इस बात से कि हमारे घर में मुर्गे मुसल्लम खाया जाए और वह हराम कमाई का है। हमारे बच्चे ऐशो आराम से रहें, हमारी बीवियां एसी में रहें, हमारे बच्चे महंगे और कीमती कपड़े पहने लेकिन वह हराम कमाई के हों, इससे बेहतर है कि हमारे बच्चे पैवंद लगे कपड़े पहने लेकिन वह हलाल कमाई के। अल्लाह के प्यारे हबीब जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस गोश्त की परवरिश हराम कमाई से की जाए, जिस बदन की परवरिश हराम कमाई से की जाए, फन्नारु औला बिही, वो बदन जहन्नम का हकदार है, वो जिस्म जहन्नम का हकदार है।
आज पूरी दुनिया में हम जलील हैं, पूरी दुनिया में हम खार हैं। एक साल से ऊपर हो गए हमारी मस्जिदें बंद थी, अल्लाह के घर खाने काबा का तवाफ बंद था, हमने ये सारे हालात देखे, हम दुआ करते रहे, तड़पते रहे, गिड़गिड़ाते रहे, हमारी दुआएं कबूल नहीं हुई, हमारी दुआएं कबूल नहीं हुई, तहज्जुद पढ़ने वालों की तहज्जुद कबूल नहीं हुई, आंसू गिराने वालों की आंसू कबूल नहीं हुए। क्यों? जवाब यह है, हमारी कमाई हराम है, हमारा कारोबार हराम है, हमारा बिजनेस करने का तरीका शरीयत के खिलाफ। अल्लाह के प्यारे नबी फरमाते हैं, एक आदमी लंबा सफर करके आता है, अशासु सफर करके आता है, उसके बाल बिल्कुल मैले कुचैले हो जाते हैं, अकबरु उसके कपड़े बिल्कुल गर्दो गुबार से अट जाते हैं, यमुद्दो यदई ही, वो अपने हाथों को उठा करके अल्लाह से दुआ करता है। भाई सफर में आदमी दुआ करता है तो जल्दी कबूल होती है, और दुआ करने के टाइम अगर बंदे की जो हालत हो वो बेचारगी वाली हालत हो, अल्लाह के सामने आदमी फकीर बन के मांगे, बेचारा बन के मांगे, जैसे बच्चे अपनी मां से तड़प तड़प के मांगते वैसे मांगे, तो अल्लाह ऐसी दुआ को कबूल करता है। तो बंदा तड़प तड़प के मांग रहा है, हाथ उठा के मांग रहा है, सफर करके भी आया है, कपड़े भी मैले कुचैले हैं, यानी कबूलियत के सारे असबाब उसके अंदर मौजूद हैं, लेकिन अल्लाह के प्यारे हबीब फरमाते हैं, व मतअमहु हराम व मशरबहु हराम व मलबसहु हराम व गुद्दी बिल हराम, खाना हराम कमाई का, पानी हराम कमाई का, लिबास हराम कमाई का, परवरिश हराम कमाई की। तो लाख वो हाथ उठा के दुआ करे, लाख वो लंबा सफर करके आए, लाख उसके चेहरे पर परागंदगी और उसके बाल परागंदा हैं, अन्ना युस्तजा बोले जालिक, ऐ मेरे सहाबा ऐसे आदमी की दुआ कहां से कबूल होगी। तो भाइयों, ये बिजनेस को इस्लाम से अलग मत करो, ये बिजनेस इस्लाम का एक हिस्सा है। हजरत उमर फारूक मार्केट में जाते थे, हाथों में कोड़ा लिए रहते थे, और जिसको देखते थे शरीयत के खिलाफ बिजनेस करे उसको कोड़ा मारते थे और कहते थे, ला यबेफी सूकना इल्ला मन कद तफक्कहा फिद्दीन, हमारे मार्केट में बिजनेस वो करे, हमारे बाजार में तिजारत वो करे जिसको दीन की जानकारी हो, जिसको हलाल व हराम का पता हो, जिसको पता हो कौन सा बिजनेस जायज है कौन सा बिजनेस नाजायज है, जिसको पता हो कौन सी चीज हलाल है कौन सी चीज हराम है। जिसको हलाल और हराम की जानकारी ना हो वो हमारी मार्केट में बिजनेस ना करे। हम ये समझते हैं मस्जिद में बैठ करके हम नमाज की बात करें तो इबादत है, हम रोजे की बात करें तो इबादत है, हम हज की बात करें तो इबादत है। जी नहीं, हजरत इमाम अता बहुत बड़े ताबेई हैं, वो कहते हैं मजालिसुल जिक्री, जिक्र की मजलिस क्या है आओ मैं बताऊं, मजालिसुल हलाल वल हराम, जिस मजलिस में बताया जाए कि हलाल क्या है हराम क्या है, क्या खरीदा जाए क्या बेचा जाए, क्या खाया जाए क्या ना खाया जाए, नमाज का तरीका बताया जाए, रोजे का तरीका बताया जाए, दीन के अहकाम बताए जाए, वो मजलिस जिक्र की मजलिस है। तो ये पहला उसूल याद रखे मेरे भाई, तिजारत करने आप निकले हैं हलाल व हराम की जानकारी हासिल कीजिए, और जब हलाल व हराम की जानकारी आप हासिल करें तो जरा उस हदीस को भी हमेशा अपने सामने रखिएगा। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल हलाल बय्यिनुन वल हराम बय्यिनुन व बैनहुमा उमूरुन मुश्तबिहात, हलाल बिल्कुल क्लियर है हराम बिल्कुल क्लियर है, और हलाल और हराम के बीच में कुछ चीजें ऐसी हैं जिसके अंदर शक है, डाउट है कि पता नहीं हलाल है कि हराम है। तो जिस चीज के बारे में ये पता ना हो, जिस चीज के बारे में डाउट हो, तो क्या किया जाए, हमारे यहां पहले वो काम कर लेते हैं, उसके बाद मौलवी साहब से पूछते हैं, मौलवी साहब ये बिजनेस करना, इस कंपनी को ज्वाइन करना, ऐसा काम करना सही है कि नहीं है। ज्वाइन करने के बाद मौलवी से पूछते हैं, वो काम शुरू करने के बाद आलिम से पूछते हैं, और अगर आलिम ने यह कह दिया हराम है तो फिर सोचते हैं यार ये आलिम अपने मतलब के, चलो दूसरे आलिम से पूछते हैं, 10 उलमा से पूछे, शायद किसी एक आलिम की बात अपने फेवर में निकल जाए। ये हमारे तरीके हैं, ये हमारा अंदाज है, ये हमारी ज़हनियत है। भाइयों अपनी ज़हनियत को हम तब्दील करें, अपनी ज़हनियत को तब्दील करें। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं हलाल बिल्कुल क्लियर है हराम बिल्कुल क्लियर है, और हलाल और हराम के बीच में कुछ चीजें डाउट वाली हैं, शक वाली हैं, तो जो डाउट वाली चीजों से अपने आप को बचा ले जाए, जो शक वाली चीजों से अपने आप को बचा ले जाए, फकद इस्तबरा लिदीन ही व इर्द ही, तो उसने अपने दीन को बचा लिया, अपनी आबरू को बचा लिया।
उसके बाद अल्लाह के नबी एक मिसाल देते हैं, जैसे कुछ जानवर उनका मालिक उनको चरने के लिए भेजता है, अब वो जानवर चरते चरते दूसरे की बॉर्डर के करीब पहुंच जाते हैं, दूसरे की सरहद शुरू हो रही है और इसकी सरहद खत्म हो रही है। तो अब अगर उसका जो चराने वाला जो चरवाहा है, अगर उन बकरियों को बिल्कुल बॉर्डर के एरिया पे चराएगा, तो इस बात का डर है कि बकरियां दूसरे के एरिया में चली जाएंगी और दूसरे का चारा वगैरह चरने लगेंगी, जो कि गैर कानूनी हो जाएगा, गलत हो जाएगा। अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने जो हुदूद बनाई हैं, अल्लाह ताला ने जो हलाल और हराम का जो फर्क बताया है, वो अल्लाह ताला की बॉर्डर है। तो बॉर्डर को क्रॉस भी नहीं करना है और बॉर्डर के करीब भी नहीं जाना है। लिहाजा डाउट वाली चीजों से जो बच गया उसने अपने दीन को बचा लिया। तिजारत का एक उसूल ये भी याद रखे मेरे भाई कि तिजारत में इस्लाम की नजर में आपस की रजामंदी होना जरूरी है। खरीदने वाले को मजबूर ना किया जाए, बेचने वाले को मजबूर ना किया, दोनों म्यूचुअल कंसेंट से, आपस की रजामंदी से, कोई जबर ना हो, कोई जबरदस्ती ना हो, आपस की रजामंदी से। एक सामान है, एक चीज है, बेचने वाले ने कीमत बताई, खरीदने वाले ने उस कीमत पर रजामंदी का इजहार किया, सामान का सौदा हो गया। यह है तिजारत की सही शक्ल। और तिजारत की एक शर्त यह भी है इस्लाम के अंदर कि जो मबी है, जो सामान बेचा जा रहा है, वो मजहूल ना हो, वो मालूम हो, पता हो क्लियर कि क्या सामान बेचा जा रहा है। आज शेयर कंपनियों में आज लोग हिस्सा लेते हैं, उलमा मना करते हैं कि ऐसी कंपनियों के शेयर ना खरीदे जाएं जिनका बिजनेस पता नहीं है, जिनका कारोबार पता नहीं है, जिनके बारे में मालूम नहीं कि हमारा शेयर, हमारा पैसा किस चीज में इन्वेस्ट हो रहा है। हमेशा ये बात याद रखो, इस्लामी तिजारत का एक उसूल है कि दो चीजें बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए। हम जो सामान खरीद रहे हैं या बेच रहे हैं, वो सामान क्या है और कीमत क्या है, कीमत भी क्लियर होनी चाहिए और सामान भी क्लियर होना चाहिए। इसी तरीके से इस्लामी शरीयत के एक उसूल ये भी है कि जो सामान अभी हमारी मिल्कियत में नहीं है, अभी मार्केट में है, अभी दुकान पर है, हम पहले से सौदा कर लें। हाँ भाई, फला माल है, अगर आपको चाहिए हम 100 रुपये में आपको दे देंगे। सामान अभी हमारे पास नहीं, हम उसके मालिक नहीं हैं, हराम है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया है, ला तबिअ मा लैसा इंदक, जो चीज तुम्हारी मिल्कियत में नहीं है, जिसके तुम अभी मालिक नहीं हो, उस सामान को बेचने का तुम्हें राइट नहीं है। शरीयत में बिजनेस की तारीफ यही है, बिजनेस की डिफिनीशन यही है कि एक चीज जो मेरी मिल्कियत है, मैं उसको कीमत के बदले दूसरे को ट्रांसफर कर रहा हूं, दैट इज कॉल्ड बाय, दैट इज कॉल्ड तिजारत, दैट इज कॉल्ड ट्रांजेक्शन, इसका नाम कारोबार है, इसका नाम तिजारत है। एक चीज मेरी है, मैं इसका मालिक हूं, मैं एक कीमत तय कर लेता हूं और उस कीमत के जरिए मैं आपको वो सामान बेच देता हूं। इसी तरीके से तिजारत की एक शर्त यह भी है, उसमें धोखा ना हो। सामान है, अगर सामान डिफेक्टिव है तो खरीदने वाले को खरीदने के बाद पता चले डिफेक्टिव है, यह बात सही नहीं है, उसको पहले से पता होना चाहिए कि हाँ यह चीज डिफेक्टिव है। एक चीज डिफेक्टिव है और आप उसको फ्रेश कह करके बेच रहे हैं, यह हराम है, यह हराम है, यह गलत है, यह धोखा है। अगर आपने डिफेक्टिव को फ्रेश कह करके सामने वाले को बेच दिया, 4 पैसे कमा लिए, लेकिन उस आदमी ने जब अपने माल को चेक किया, माल डिफेक्टिव निकला, आइंदा सारी जिंदगी वो आपसे बिजनेस नहीं करेगा। आपने चंद पैसों के लिए अपनी जिंदगी भर का विश्वास और ट्रस्ट और भरोसा खो दिया। अल्लाह के रसूल बाजार में जा रहे थे, गल्ले की दुकान थी, गेहूं की दुकान थी, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गेहूं के अंदर हाथ डाला, अंदर का जो गेहूं था भीगा हुआ था। आपने पूछा, भाई ये भीगा क्यों है? कहा कि या रसूल अल्लाह, बारिश हो गई थी, गेहूं भीग गया, मैंने इसको अंदर डाल दिया, ऊपर रहेगा तो लोग खरीदेंगे नहीं, सोचेंगे गेहूं भीगा हुआ है। अल्लाह के रसूल फरमाए, ये बात तो ठीक नहीं है, अगर गेहूं भीगा था तो उस भीगे गेहूं को अंदर रखने का कोई मतलब नहीं है, ये धोखा है, ये फ्रॉड है। सामने वाले को आप कीमत उससे ले रहे हैं सूखे गेहूं की और उसको बेच रहे हैं आप भीगा हुआ गेहूं। अगर ये गेहूं भीगा है तो इसे ऊपर होना चाहिए था। और उसके बाद अल्लाह के रसूल ने एक उसूल बताया, फरमाया, मन गश्शना फलैसा मिन्ना, जो हमें धोखा दे वो हम में से नहीं है, धोखा देने वाला मुसलमान नहीं है। तो इस्लामी तिजारत का ये उसूल याद रखें कि आपकी तिजारत में गरर ना हो, धोखा ना हो, फ्रॉड ना हो। इसी तरीके से जितनी चीजें हराम हैं
उनका कारोबार भी हराम है। अगर हम गुटखा को हराम समझते हैं तो गुटखा बेचना भी हराम है। अगर शराब को हराम मानते हैं तो शराब का बेचना भी हराम है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अबू दाऊद की रिवायत है कि अल्लाह तबारक व ताला जिस चीज के खाने को हमारे ऊपर हराम कर दे, हर्रम फमनहु, उसकी कीमत भी हराम होती है। शराब हराम है तो शराब का बिजनेस भी हराम है। अगर गाना बजाना हराम है तो गाने बजाने के इंस्ट्रूमेंट्स भी हराम है। अगर तस्वीर हराम है तो तस्वीर की तिजारत भी हराम है। जो चीज हराम है इस्लाम की नजर में, उसका बिजनेस करना भी हराम है। आज कितने मुसलमान हैं मोबाइल पर नंगी तस्वीरें और फिल्में वो लोड करते हैं अपनी दुकानों पर बैठ करके। कंप्यूटर है, लैपटॉप लगाए, लोड कर रहे हैं, दे रहे हैं, चार पैसे तो मिल गए आपको। लेकिन वो चार पैसे किस कीमत पर मिले आपको? समाज में बेहयाई फैलाने की कीमत पर मिले हैं। और अल्लाह ताला कुरान में ऐलान करता है, इन्नल्लज़ीना युहिब्बूना अन तशी अल्फाहिशतु फिल्लज़ीना आमनु लहुम अज़ाबुन अलीमुन फिद्दुनिया वल आखिरा। जो लोग मुसलमानों के दरमियान बेहयाई को फैलाते हैं वो याद रखें, आखिरत में जो अजाब मिलेगा मिलेगा, दुनिया में भी दर्दनाक अजाब मिलेगा। मेरे भाई, वो चार पैसे कमा के भी हमारी जिंदगी से चैन चला जाए, हमारे घर से सुकून चला जाए, खैर और बरकत चली जाए, ऐसे पैसे किस काम के? ऐसे पैसे को लात मार देनी चाहिए। तो तिजारत का ये उसूल भी याद रखें कि हराम चीजों की तिजारत आप नहीं कर सकते। आप जो काम कर रहे हैं वो काम हलाल है, वो तिजारत हलाल है, मगर हराम को सपोर्ट कर रहे हैं आप, हराम को फरोग दे रहे हैं, हराम की पब्लिसिटी में आप हिस्सा ले रहे हैं, वो भी हराम है। सूरह मायदा में अल्लाह ताला ने उसूल बताया, ताआवनु अलल बिर्र व तक्वा वला ताआवनु अलल इस्म वल उदवान। मुसलमानों, नेकी और तक्वा के कामों में एक दूसरे की मदद करो, और गुनाह के काम में और जुल्म के काम में खबरदार एक दूसरे की मदद मत करो। हम जब भी बिजनेस करें, तिजारत करें, हम सोचें कहीं ऐसा तो नहीं हम किसी गुनाह के काम में फरोग में हिस्सा ले रहे हैं, किसी गुनाह के सपोर्ट में हम हिस्सा ले रहे हैं। अगर सपोर्ट कर रहे हैं, हम तौबा करें, बाज आए और उस गुनाह से हम बच जाएं। आज मेरे पास ऐसे नौजवानों के भी फोन आते हैं, शेख हमें बैंक में जॉब मिल रही है, शेख हमें इंश्योरेंस कंपनी में जॉब मिल रही है, अच्छा पैकेज है। ये वो नौजवान मसला पूछ रहा है जिसने लॉकडाउन के पिछले 1.5 साल में बेरोजगारी के अय्याम गुजारे हैं, जिसके घर में न जाने कितनी जरूरतें रही होंगी। मगर हमारी जरूरतें, हमारे हालात हलाल को हराम नहीं कर सकते। मेरे भाई, मैंने जब ये जवाब दिया कि भाई इंश्योरेंस हराम है, भाई बैंक में जॉब करना हराम है क्योंकि उसकी बुनियाद इंटरेस्ट पर है, तो कुछ ऐसे भी नौजवान मिले जिन्होंने कहा, शेख जज़ाकअल्लाह खैर, बस इतना पूछना था। यानी उनको बस इतना जान लेना काफी था, हाँ ये चीज हराम है, नहीं करना है मुझे, अल्लाह इसका बदल हमें देगा। बाज ऐसे भी नौजवान मिले, जब उनको हमने बताया ये चीज हराम है, उन्होंने कट हुज्जती भी की, बहस भी की, अपने हालात भी दिखाए। लेकिन मेरे भाई, हालात जितने भी बुरे हों, कुरान करीम में अल्लाह ताला ने मुर्दार को, सुअर के गोश्त को हराम करार दिया, लेकिन उसको भी अल्लाह ताला ने कब जायज करार दिया? फमन इज़्तुर्रा फी मखमसतिन गैर मुतजानिफिन लिइस्मिन। अल्लाह ने फरमाया, जब इतनी भूख लगी हो कि अब अगर वो मुर्दार नहीं खाया तो मर जाएगा, भूख से तड़प रहा है, सामने मुर्दार का गोश्त पड़ा है, अगर वो नहीं खाएगा तो मर जाएगा, अल्लाह ने कहा बस अपनी जान बचाने की हद तक खा सकते हो। ये बिजनेस और कारोबार और ये हराम नौकरियां, ये हराम जॉब, ये इस मजबूरी के हालात नहीं है मेरे भाई कि हम उसको जायज करार दें। जो चीज शरीयत की नजर में हराम है वो हराम ही रहेगी। ताजिर तबके से एक और शिकायत है, बिजनेसमैन तबके से एक और शिकायत है कि जब हम कारोबार और बिजनेस में लग जाते हैं तो कभी कभी हम इतने गाफिल हो जाते हैं, नमाज का टाइम है, घड़ी पर नजर है, मालूम है 8:30 बजे 9:30 बजे ईशा की जमात होने वाली है, लेकिन दुकान पर कस्टमर आ गया, कस्टमर को डील कर रहे हैं, हम कस्टमर के चक्कर में लगे रह गए, ईशा की नमाज चली गई, दुकानदारी में इतने मसरूफ हो गए, नमाजें चली गई। मेरे भाई, ये बिजनेस, ये कारोबार, ये सेकेंडरी चीज है, पहली चीज यह है कि हम अल्लाह की इबादत के लिए पैदा किए गए हैं। हम ये बिजनेस भी इसीलिए करते हैं ताकि चैन से खुद खा लें, बच्चों को खिला दें, ताकि सुकून से अल्लाह की इबादत कर सके। अगर ये बिजनेस, ये कारोबार, ये दुकान, ये तिजारत हमें हमारे रब के जिक्र से रोक दे, हमें नमाज से रोक दे, नहीं चाहिए ऐसी तिजारत। ऐसी तिजारत हमें
اللہ سے دور کر رہی ہے، ایسی تجارت ہمیں آخرت سے دور کر رہی ہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے سورہ منافقون کے اندر فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ، اے ایمان والو تمہارا مال اور تمہارے بچے تم کو اللہ کے ذکر سے غافل نہ کر دیں، مال کے چکر میں تم اتنے غافل نہ ہو جاؤ کہ اللہ کو بھول جاؤ، اور اولاد کے چکر میں تم اتنے بزی نہ ہو جاؤ کہ اللہ کو بھول جاؤ۔ اللہ کے نیک بندے وہ ہوتے ہیں جو تجارت بھی کرتے ہیں، بزنس بھی کرتے ہیں، مگر حی علی الصلاح کی آواز آتے ہی سارا بزنس اسٹاپ ہو جاتا ہے۔ سعودی عرب میں نے دیکھا، 2017 میں جانے کا موقع ملا، عصر کی نماز کا ٹائم تھا، میں مسجد نبوی سے تھوڑی دور پر ایک نقاب کی دکان پہ گیا تھا، گھر والوں نے کچھ نقاب کی فرمائش کی تھی، نقاب میں نے پسند بھی کر لیا، اور اتنے میں عصر کی اذان ہونے لگی، دکاندار نے فوراً کاؤنٹر بند کیا، دکان بند کر دی، کاش صاحب آپ نماز کے بعد آئیے۔ میں نے کہا بھائی سامان طے ہو چکا ہے، قیمت لے لو آپ، پھٹ سے مجھے دے دو، کہا نہیں آپ نماز کے بعد آ جائیں۔ یعنی یہ دیکھیں آپ کہ اس کو یہ بھی تو ڈر ہو سکتا تھا کہ ہو سکتا ہے یہ مجھ سے نقاب نہ لے کے کسی اور دکان پہ چلا جائے، میرا یہ منافع چھوٹ جائے، میرا یہ سودا کینسل ہو جائے، مگر یہ ماحول میں نے دیکھا، اللہ یہ ماحول ہر جگہ قائم کرتے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے نیک بندوں کی صفت سورہ نور کے اندر بیان کی، جب مسجدوں کا اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا، آج ہم مسجدیں بڑی شاندار بنواتے ہیں، ہماری مسجدیں ماشاءاللہ بڑی شاندار ہیں، خاص طور سے بمبئی میں بعض مساجد بڑی شاندار ہیں، اللہ نے مسجدیں کون سی شاندار ہیں، اللہ نے ان مسجدوں کا ذکر کیا، فرمایا فی بیوت اذن اللہ ان ترفع، یہ مسجدیں اللہ کا گھر ہیں، اللہ نے حکم دیا ان مسجدوں کو بلند کیا جائے، یسبح لہ فیہا بالغدو والآصال، مسجدوں کے اندر صبح شام اللہ تعالیٰ کی تسبیح ہونی چاہیے، اللہ کا ذکر ہونا چاہیے، صبح شام مسجد کے اندر اللہ کی تسبیح کون لوگ بیان کرتے ہیں، فرمایا رجال لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ، میرے وہ بندے جن کو ان کی تجارت اور ان کا کاروبار اللہ کے ذکر سے نہیں روکتا ہے، نماز سے نہیں روکتا ہے، ہماری تجارت ہم کو اللہ کے ذکر سے نہ روکے، نماز سے نہ روکے۔ بھائی یہ تجارت دنیا کی ہے، اس تجارت میں گھاٹا بھی ہوتا ہے فائدہ بھی ہوتا ہے، لیکن ایک اور تجارت ہم اور آپ کر رہے ہیں، وہ کون سی تجارت ہے؟ اللہ نے فرمایا وہ ہے آخرت کی تجارت۔ جو لوگ نماز کی پابندی کرتے، جو قرآن کی تلاوت کرتے ہیں، جو اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں، اللہ نے کہا یہ لوگ ایسی تجارت کرتے ہیں جس میں گھاٹا نہیں ہے، یرجون تجارت لن تبور، میرے نیک بندے، میرے نمازی بندے وہ ہوتے ہیں جو ایسا بزنس کرتے ہیں جس میں کبھی گھاٹا نہیں ہوتا۔ تو بھائی وہ بزنس کرے نا جس میں کبھی گھاٹا نہیں ہوتا، اس بزنس کے چکر میں ہم اس بزنس کو کیوں گنوا دیں، اس تجارت کو کیوں گنوا دیں؟ اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا هل ادلکم علی تجارت تنجیکم من عذاب الیم، اے ایمان والو کیا میں تم کو وہ تجارت نہ بتا دوں جو تجارت تم کو گھاٹے سے نہیں بچائے گی، سب سے بڑے گھاٹے سے بچائے گی، جو جہنم کے عذاب سے بچائے گی، تؤمنون باللہ ورسولہ وتجاہدون فی سبیل اللہ باموالکم وانفسکم، اور وہ تجارت یہ ہے کہ تم اللہ کے اوپر ایمان رکھتے ہو، اس کے رسول کے اوپر ایمان رکھتے ہو، اور اللہ کی راہ میں اپنے جان اور مال کی قربانی پیش کرتے ہو۔ تو بھائیو تجارت میں ہم اتنے بزی نہ ہو جائیں کہ ہم نماز سے غافل ہو جائیں۔ تجارت میں کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے، ایک کسٹمر آپ کی دکان پہ آیا، اس نے کہا جناب یہ سامان مجھ کو اتنی کوالٹی کا چاہیے، اب آپ جان رہے ہیں کہ وہ کوالٹی کا سامان آپ کے پاس نہیں ہے، آپ کے پاس اس سے لو کوالٹی کا سامان ہے۔ آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ بھائی دیکھو یہ سامان تو میرے پاس نہیں ہے، میرے پاس دوسرا ہے جو اس سے کمزور کوالٹی کا ہے، اگر آپ کی مرضی ہو، اگر آپ کو پسند ہو، میں وہ مال آپ کو دکھا دیتا ہوں۔ لیکن ہوتا کیا ہے کہ ہم کو پتا ہے کہ کسٹمر جو مال لینے آیا ہے وہ کوالٹی ہمارے پاس نہیں ہے، لیکن ہمیں اپنا مال بیچنا ہے، تو ہم اپنے گھٹیا کوالٹی کے مال کو اعلیٰ پیش کرتے ہیں، جھوٹ بولتے ہیں اس کسٹمر سے، اور اس کو جو کوالٹی کا مال چاہیے وہ نہ ہونے کے باوجود وہ مال ہم اس کو دیتے ہیں، اور بعد میں جب اس کے اوپر حقیقت کھلتی ہے وہ ہم سے بدگمان ہو جاتا ہے۔ میرے پیارے بھائی جب ایک کسٹمر آپ کی دکان پر آیا، اس نے آپ سے پوچھا کہ مجھ کو یہ مال چاہیے، تو اس نے ابھی آپ سے سامان خریدا نہیں ہے، اس نے آپ سے مشورہ مانگا ہے۔
اب جب مشورہ کوئی مسلمان مانگے تو اللہ کے رسول کی حدیث ہے المستشار مؤتمن, کہ مشورہ جس سے مانگا جائے اس کو ہمیشہ ایمانداری سے اور امانت سے کام لینا. مشورہ ایک امانت ہے. آپ کے پاس کوئی آیا آپ سے پوچھا بھائی صاحب آپ کے پڑوسی ہیں فلاں صاحب, ان کی لڑکی سے میں شادی کرنا چاہتا ہوں اپنے لڑکے کی, وہ لڑکی ٹھیک ہے, دیندار ہے, نمازی ہے, اب مشورہ آپ سے مانگا جا رہا ہے. حاجی صاحب سے آپ سے بڑے اچھے تعلقات ہیں, پڑوسی ہیں آپ کے, مگر اگر واقعی میں رشتہ ایسا نہیں ہے کہ وہ آگے بات بڑھائی جائے تو مشورے کا تقاضا یہ ہے کہ آپ صاف بات کریں. کسٹمر آپ کے پاس سامان لینے آیا ہے, اگر وہ سامان آپ کے پاس نہیں ہے مشورے کا تقاضا ہے کہ آپ اس کو صحیح بات بتائیں. عام طور سے ہوتا یہ ہے کہ ہم اپنے فائدے کے لیے, اپنی خود غرضی کے لیے ہم غلط چیز کسٹمر کو دے دیتے ہیں, وقتی طور پہ تھوڑا سا منافع کما لیتے ہیں, لیکن آگے کے لیے ہم بہت بڑی مصیبت اور بہت بڑا ہم نقصان برداشت کر لیتے ہیں. اسی طریقے سے میرے بھائیوں, خاص طور سے یہ پورا علاقہ بمبئی کا, بمبئی تو مانی جاتی ہے بھارت کی اودیوگک راجدھانی اس کو کہا جاتا ہے, یعنی معیشت کے اعتبار سے یہ انڈیا کا اکنامیکل کیپیٹل ہے, یہاں ایک بڑی تعداد میں لوگ بزنس کرتے ہیں. بزنس کا ایک فنڈا, ایک رول میں آپ کو بتا کے بات ختم کر رہا ہوں. بزنس میں ہمیشہ یہ رول اپنا لو کہ ہمیں سیل زیادہ کرنی ہے, منافع کم ملے تو چلے گا, سیل ہماری زیادہ ہونی چاہیے. عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی میں نے ذکر کیا, اللہ نے بہت پیسہ دیا تھا ان کو, بہت تجارت میں برکت دی تھی. کہتے تھے کہ مجھے اللہ نے اتنی برکت دی کہ میں پتھر بھی اٹھاتا تھا تو اس امید میں اٹھاتا تھا کہ اس کے نیچے سونا ملے گا مجھے, اتنی اللہ نے مجھے برکت دی تھی, میں پتھر کو بھی ہاتھ لگاتا تھا تو سونا بن جاتا تھا. تو کسی نے پوچھا کہ عبد الرحمن آپ کی تجارت کی برکت کا راز کیا ہے؟ انہوں نے کہا کہ میں سامان زیادہ سے زیادہ سیل کرنے میں یقین کرتا ہوں, میری سیلنگ زیادہ ہو چاہے مجھے منافع تھوڑا سا کم ملے پتلا ملے, پتلا اور کم منافع کما کر کے زیادہ سیل کرنے والے آج بھی آپ اگر پورے ورلڈ لیول پر بھی آپ تجارت میں دیکھیں وہ کامیاب ہیں, اور جو ایک رات میں امیر بننا چاہتے ہیں اور بڑا منافع کمانا چاہتے ہیں ان کی تجارت آگے چل کر کے کہیں نہ کہیں دھکا کھا جاتی ہے اور وہ گر جاتے ہیں. تو یہ ایک اصول شریعت نے بیان کیا ہے کہ منافع آپ کم کھائیں. اسی لیے حکومتیں, شریعت نے تو طے نہیں کیا ہے کہ کسی سامان کی کیا قیمت ہو, ایک بزنس مین اپنے سامان کی قیمت طے کرنے میں آزاد ہے, اختیار ہے, مگر حکومتوں کو, یہ علماء نے لکھا ہے کہ حکومتوں کو چاہیے کہ جہاں وہ یہ دیکھیں کہ سامان کی قیمت زیادہ لگائی جا رہی ہے, عوام پر ظلم ہو رہا ہے, تو وہاں قیمتوں کو, جو مہنگائی بڑھتی ہے کیسے بڑھتی ہے, حکومتیں جب کنٹرول نہیں کرتی ہیں اور کسی چیز کی کالا بازاری ہونے لگتی ہے اور اس کو لوگ سرمایہ بنا کر کے پھر اکٹھے بڑی قیمت میں بیچتے ہیں, جمع خوری ہوتی ہے, وہ اسی لیے ہوتی ہے حکومتیں کنٹرول نہیں کرتی ہیں قیمتوں کو. تو قیمت, منافع, اس کی کوئی لمٹ نہیں ہے, مگر اتنا منافع آپ نہ کمائیں جس سے لوگوں پر ظلم ہو. قرآن کا وہ اصول یاد رکھیں, ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذی القربى, بے شک اللہ تعالیٰ نیکی کا حکم دیتا ہے اور احسان کا حکم دیتا ہے. یہ تجارت کے تعلق سے چند باتیں تھیں. آئیے ہم اللہ سے دعا کریں, رب العالمین ہم سب کی تجارت میں برکت عطا فرمائے, رب العالمین ہم سب کو رزق حلال کھانے اور کمانے کی توفیق عطا فرمائے, رب العالمین ہمیں اپنے در کا بھکاری بنائے, کسی اور کے در کا بھکاری نہ بنائے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک دعا ہم کو سکھائی ہے, اور وہ یہ دعا انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سیکھی ہے, وہ دعا ہم سب یاد کر لیں. اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عمن سواک, بڑی پیاری دعا ہے, بڑی جامع دعا ہے. اللہم اکفنی بے حلالی کا ان حرامی کا, اے اللہ تو اپنے حلال کے ذریعے میرے لیے کافی ہو جا, مجھے اتنا حلال دے دے کہ مجھے حرام کی ضرورت نہ پڑے, اپنے حلال کے ذریعے تو کافی ہو جا اے اللہ, اپنے حرام سے مجھے بے نیاز کر دے. وہ اغننی بے فضل کا امن سوا کا, اور اے اللہ تو اپنے فضل و کرم سے تو اتنا غنی کر دے, اتنا بے نیاز کر دے کہ تیرے سوا کسی اور کے در پہ ہاتھ نہ پھیلانا پڑے. میرے بھائیوں, شریعت کی نظر میں ایک انسان اگر خودداری کی زندگی گزارے, کسی کے آگے ہاتھ نہ پھیلائے, بخاری کی روایت اللہ کے رسول نے کہا لکڑی لات کر کے بیچے, یہ زیادہ بہتر ہے کہ آدمی دوسروں کے سامنے ہاتھ پھیلائے. گداگری, دوسروں کے آگے ہاتھ پھیلانا اسلام میں یہ یعنی آخری درجے کی چیز ہے, اس سے جہاں تک ہو سکے آدمی کو بچنا چاہیے. تو اللہ تعالیٰ سے یہ دعا ہم اس کو یاد بھی کر لیں,
ये आपको मोबाइल वगैरह पे इंटरनेट पर भी मिल जाएगी ये दुआ, अल्लाहुम्मक्फिनी बिहलालिका अन हरामिक व अग्निनी बिफजलिका अम्मन सिवाक। हजरत अली कहते हैं कि अगर पहाड़ के बराबर भी कर्जा होगा तो अल्लाह ताला उसकी अदायगी की सूरत इंशाल्लाह पैदा करेगा। तो अगर कर्ज से परेशान है, कारोबार से परेशान है, तो इस दुआ को हम कसरत से पढ़ा करें। अल्लाह ताला हम सबको अपने फजल व करम से बेनियाज कर दे, हलाल की तौफीक दे, हराम से बचाए। अल्लाह हमारी नेकियों में इखलास पैदा फरमाए। लॉकडाउन के बड़े मुश्किल पीरियड से हम कैसे निकले हैं और अभी आगे के हालात भी वाजे नहीं है कि क्या होगा इस मुल्क में। अल्लाह ताला हमारे मुल्क की हिफाजत फरमाए, ख़ास तौर से हमारे इस शहर की हिफाजत करे। अल्लाह हमारे कारोबार और हमारी रोज़ी रोटी में बरकत अता फरमाए। अल्लाह हम में से जो लोग बेनमाजी हैं उनको नमाजी बना दे, हमारी माओ बहनों को भी अल्लाह ताला दीनदार बना दे, जो बीमार हैं अल्लाह उनको शिफाए कामिल आजिल अता फरमाए, जो अहले ईमान अल्लाह को प्यारे हो गए अल्लाह उनकी मगफरत फरमाए। अल्लाह ताला हम सबको दुनिया में जब तक जिंदा रखे इस्लाम पर जिंदा रखे, और खात्मा हम सबका ईमान पर हो, आमीन। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।